Good evening, everybody. Thanks for coming today. If you settle down, we're about to start. Hello, everybody. Did you like what you saw? Are the girls saying something? I can't hear the girls. Girls are quiet? Anyway, I would just like to recite something from what you all saw. Aaj se ab se aan meri main, tumko na chune dungi. Jaan ko chahe chhalni kar do, maan ko na chune dungi. Chhukar dekho dil mera, main dil mein tumko bhar lungi. Par chhed ke dekho tum mujhko, main tumko nahi chhodungi. Skirti saadi, raat dupehri, डर डर के नहीं चलूंगी. कैंडल जला के सैंडल दिखा के मरमर के नहीं जलूंगी. कदम मिलाकर देखो तो मैं साथ में तेरे चल दूंगी. पर छूकर देखो तुम मुझको, पर छेड़ के देखो तुम मुझको, मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी. जिस दुनिया में माँ बहने रिश्ते नहीं है गाली है, उस दुनिया से मर्यादा के रिश्ते साड़े तोड़ूंगी. नजर बदल के देखो तो मैं नजर नहीं लगने दूंगी. पर छेड़ के देखो तुम मुझको, मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी. मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी. सो आई थिंक दिस इज बेसिकली अ थॉट दैट हैज कम फ्रॉम ऑल द एंगर, फ्रॉम ऑल द frustrations that I think we girls go through every day in our life. And that's what the poem says. And of course, we have Kausar here, who's written the lines herself. So we'd like Kausar to speak some more on this. And in case you'll have any questions, y'all can please ask me, Dada, Kausar, and Gopi. Gopi, who's the writer of the film, Mardaani. So I'll take it from here on with them. I don't think anybody who is here today is going to need to be introduced to the four people who are going to be sitting in on this panel. He is the associate director and the writer of the script. We have Kausar Munir, who is the lyricist of this particular song you'll have just heard. And of course, we have Rani Mukherjee with us. If you're done with the photo ops, we're happy to start with the question and answer session. We can do the photo op afterwards. I think it's... We'll do the photo op later on. Shall we just start with the question and answer? Ji, I think Kausar will be very important to answer this question. असल में जब बुलाया ये फिल्म देखने के लिए मुझसे कहा गया और जब मैंने ये फिल्म देखी तो जो मेरा रिएक्शन था वो बहुत एक इमोशनल रिएक्शन था. बिसाइड्स बीइंग अ वुमन आई एम आल्सो अ मदर ऑफ अ 12 ईयर ओल्ड गर्ल, सो आई रिएक्टेड वेरी इमोशनली टू इट. एंड आफ्टर दैट दादा एंड मिस्टर आदित्य चोपड़ा दे टोल्ड मी ये जो आपकी का जो इमोशनल रिएक्शन है, हाउ वुड यू लाइक टू एक्सप्रेस दिस इन वर्स इन वर्ड्स and kind of make it a voice of all that women feel, and I've, and even men, anyone who's humane and is sensitive enough to feel these correct emotions. To jo maine isme likha, it's just basically that anger, that frustration, that helplessness, because ye baat to sach hai ki women are physically weaker than men. That is nature, that's biology. Wo prakritik roop se aisa hai. But it's the will, the spirit. Even in that Nirbhaya case, what really shook me till the very end was ke jo report kiya gaya ki wo ladki end tak bhi ye keh rahi thi that I want to live, I want to be better, I want to get out of this. So I think that was the triumph of the spirit of the will, and that's what came out in words for me, and that's the story of my journey. Exactly,
जी झांसी से स्टार्ट करने का एक ही रीजन था क्योंकि ये जो फिल्म का नाम है मर्दानी, मैं बचपन से मेरे डैडी के मुंह से हमेशा ये सुनते आई हूँ, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। और मेरे पिताजी झांसी से हैं, वो झांसी में मतलब बड़े हुए हैं, और मैं बचपन में झांसी जाती थी बहुत बार, रानी ऑफ झांसी के फोर्ट में जाती थी। तो ये जो पहले बार एज अ चाइल्ड जब मुझे एक वुमेन पावर का जो एहसास हुआ इज थ्रू रानी ऑफ झांसी, और जिस तरह से उनका लेजेंड है, जिस तरह से उनके बारे में हमने स्कूल बुक्स में पढ़ा है, जब भी मैं झांसी जाती थी तो मैं बहुत क्यूरियस होती थी फोर्ट में जाने के लिए। तो मेरे पापा मुझे लेके जाते थे फोर्ट में, और मैं बहुत इंटरेस्टिंगली और वाइड आइड मैं उनसे स्टोरी सुनती थी। तो जब ये मार्केटिंग की बात हुई इस फिल्म के लिए, तो मैंने सोचा कि झांसी से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि एक जो कनेक्शन है इस फिल्म का मेरे साथ और मेरा और झांसी के साथ, और की टाइटल है मर्दानी, तो मैंने सोचा कि झांसी से स्टार्ट करना बहुत अच्छा होगा, और अगर कहीं अगर रानी ऑफ झांसी वहाँ है तो उनका ब्लेसिंग भी मिल जाएगा। और जो वुमेन पावर की बात कर रहे हैं हम इस फिल्म में, जैसे कौसर ने कहा, सो आई जस्ट कैरी फॉरवर्ड फ्रॉम देयर, आई थिंक हम जितनी महिलाएं हैं, वी ऑल वुमेन, आई थिंक व्हाट वी ऑल हैव इज द स्ट्रेंथ, आर इनर स्ट्रेंथ, एंड द स्ट्रेंथ दैट वी हैव आई डोंट थिंक इवन मेन हैव। मेन माइट बी फिजिकली मोर पावरफुल और फिजिकली मोर स्ट्रांग, मोर स्ट्रांगर देन अस, बट आई थिंक इमोशनली, मेंटली वी आर मच स्ट्रांगर देन देम, एंड आई डोंट थिंक देर इज एनीथिंग दैट अ मैन कैन डू विदाउट अ वुमन, यू नो, दे हैव टू डिपेंड ऑन अ वुमन टू डू एवरीथिंग, मतलब इवन इफ दे हैव टू हैव अ चाइल्ड, दे हैव टू डिपेंड ऑन अ वुमन। तो ऐसा तो है ही नहीं, मतलब नेचर इज समथिंग दैट मैन एंड वुमेन टूगेदर इज समथिंग दैट मेक्स देम पावरफुल, नॉट वन पर्सन इज पावरफुल। एंड ये जो एंथम है, इसमें जो लिखा है कौसर ने, आई थिंक इट्स वेरी ब्यूटिफुली डिपिक्टेड, कि जब तक आप मेरे आन पे, आप मेरे मर्यादा पे हाथ नहीं रखोगे, तब तक मैं आपके साथ, आप अगर आपका नजरिया मेरे तरफ अच्छा होगा तो मैं आपको नजर लगने भी नहीं दूंगी। अगर आप मेरे साथ अच्छा रहेंगे, आप अगर मेरे दिल में आप बसेंगे, तो मैं दिल में आपको भर लूंगी, लेकिन अगर आपने मुझे छेड़ा तो मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। तो ये जो एक है, हर औरत की ये एक कहानी है कि वो अपने हस्बैंड को, अपने बॉयफ्रेंड को, अपने पिताजी को, अपने भाई को, अपने बेटे को बहुत चाहती है, बहुत प्यार कर सकती है, लेकिन अगर उस रिश्ते में भी कुछ चीजें ऐसी हो कि उनकी मर्यादा को ठेस पहुंचेगी, तब वो नारी उठ के बोलते कि मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। तो इसीलिए ये जो लिरिक्स है, ये आई थिंक इट्स गोइंग टू, इन माय ओपिनियन, बी वेरी वेरी पावरफुल फॉर वुमेन टू ऑलवेज, एंड इट विल बिकम एन एंथम फॉर ऑल द लेडीज हु लव मेन ऑल्सो एंड हु कैन चैलेंज मेन इफ दे कम टू क्रॉस देयर पाथ्स। रानी श्वेता भी एबीपी न्यूज से बोल, एक चीज जानना चाहूंगा, आपने झांसी की रानी का जिक्र किया, जी, टाइटल के बारे में आप क्या सोचती है? टाइटल मर्दानी रखा गया, क्या दूसरा टाइटल सुटेबल होता आपके हिसाब से इस फिल्म की? जी, जैसे तो बहुत सारी टाइटल सूटेबल होती है इसके लिए, लेकिन मर्दानी इसलिए शायद रखा गया क्योंकि मैंने टाइटल तो रखा नहीं है, लेकिन मैं आपको एक मतलब नजरिया बता सकती हूँ, क्योंकि इतने सारे डिस्कशंस में ये डिस्कशन भी हुआ था कि फिल्म का नाम क्या होना चाहिए, फिल्म की ये कहानी है तो क्या होनी चाहिए। तो मर्दानी आई थिंक वॉज समथिंग दैट वॉज यूनैनिमस विद द टीम, सबने सोचा कि मर्दानी जब हम बोलते हैं तब एक जो स्पिरिट है, एक जो शक्ति है, जैसे जब हमने ये डिस्क्राइब किया था, जैसे लोगों ने डिस्क्राइब किया था कि खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, आई थिंक ये शब्द जब कॉइन हुआ था, जब ये फ्रेज हुआ था, तब मेरे ख्याल से वो बोलना चाह रहे थे कि शी फॉट लाइक अ वॉरियर, यू नो, ये जो झांसी की रानी है, शी फॉट लाइक अ वॉरियर, तो मर्दानी इन दैट सेंस, जैसे हम लोग कभी कभी बोलते हैं शी इज माई हीरो, और She is my role model or she is like my hero. So hero also comes in that kind of format. But hum ye nahi bol rahe ki aap, you're my hero because you're a man. It's not that. You're a hero because wo ek tarika hai, ek bolne ka spirit hai, ki this lady is, matlab, she's my hero or he's my hero. So we use the term for both male and, you know, female. To jaise hum mardani bolte hai,
हम ये नहीं बोल रहे कि वो मर्द के तरह है, ये बात नहीं है. शी इज अ स्ट्रांग वुमेन, शी इज अ ब्रेव वुमेन, शी इज अ करेजियस लेडी, सो शी फाइट्स लाइक अ मर्दानी, शी इज अ मर्दानी. सो एनी गर्ल हु इज बोल्ड, हु इज फियरलेस, हु इज ब्रेव, हु इज इंडिपेंडेंट, शी इज मर्दानी. और रानी, आपकी पिक्चर्स के थोड़ी